एक डरावनी रात थी। अंधेरे में सिर्फ चांद की हल्की रोशनी थी। गांव के बाहर एक टूटा फूटा घर था जिसे लोग चुड़ैल का घर कहते थे। कहते हैं वहां एक भयंकर चुड़ैल रहती थी। उसका चेहरा खतरनाक था, आंखें लाल, नाक लंबी और नाखून इतने बड़े कि किसी को भी चीर दें। एक दिन 4 दोस्त हिम्मत दिखाने के लिए उस घर में घुस गए। अंदर जाते ही दरवाजे खुद ब खुद बंद हो गए और दीवारों पर खून से लिखे शब्द चमकने लगे, अब कोई बाहर नहीं जाएगा। तभी एक साया उड़ता हुआ आया। वो चुड़ैल थी। उसकी डरावनी हंसी से पूरी हवेली गूंज उठी। किसी तरह जान बचाकर वो लड़के भागे और फिर कभी उस तरफ नहीं गए। जब उन 4 दोस्तों ने दरवाजे के पीछे से चीखें और डरावनी हंसी सुनी तो उनके दिलों में भय का संचार हुआ। वो एक दूसरे को देखकर समझ गए कि ये उनकी गलती थी। जैसे ही चुड़ैल ने अपने लंबे नाखूनों से दीवार को खरोंचते हुए आवाज की, उनकी हिम्मत टूट गई। भागने के लिए पलटे तो देखा कि दरवाजे के पास अंधेरा गहरा हो गया था। वे एक साथ दौड़ने लगे, लेकिन चुड़ैल की डरावनी हंसी उन्हें पीछा कर रही थी। किसी तरह उन्होंने दरवाजे को खोला और बाहर निकलने में सफल हो गए, लेकिन उस रात की याद हमेशा उनके जहन में बसी रह गई। एक डरावनी रात थी। अंधेरे में सिर्फ चांद की हल्की रोशनी थी। गांव के बाहर एक टूटा फूटा घर था जिसे लोग चुड़ैल का घर कहते थे। कहते हैं वहां एक भयंकर चुड़ैल रहती थी। उसका चेहरा खतरनाक था, आंखें लाल, नाक लंबी और नाखून इतने बड़े कि किसी को भी चीर दें। एक दिन 4 दोस्त हिम्मत दिखाने के लिए उस घर में घुस गए। अंदर जाते ही दरवाजे खुद ब खुद बंद हो गए और दीवारों पर खून से लिखे शब्द चमकने लगे, अब कोई बाहर नहीं जाएगा। तभी एक साया उड़ता हुआ आया। वो चुड़ैल थी। उसकी डरावनी हंसी से पूरी हवेली गूंज उठी। किसी तरह जान बचाकर वो लड़के भागे और फिर कभी उस तरफ नहीं गए। जब उन 4 दोस्तों ने दरवाजे के पीछे से चीखें और डरावनी हंसी सुनी तो उनके दिलों में भय का संचार हुआ। वो एक दूसरे को देखकर समझ गए कि ये उनकी गलती थी। जैसे ही चुड़ैल ने अपने लंबे नाखूनों से दीवार को खरोंचते हुए आवाज की, उनकी हिम्मत टूट गई। भागने के लिए पलटे तो देखा कि दरवाजे के पास अंधेरा गहरा हो गया था। वे एक साथ दौड़ने लगे, लेकिन चुड़ैल की डरावनी हंसी उन्हें पीछा कर रही थी। किसी तरह उन्होंने दरवाजे को खोला और बाहर निकलने में सफल हो गए, लेकिन उस रात की याद हमेशा उनके जहन में बसी रह गई।